साल 2016 का सूरज गरूब हो गया। अवाम ने 2017 से उम्मीदें बांध ली। न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड में शानदार आतिशबाजी के साथ 2017 का इस्तकबाल। विफाकी हुकूमत ने नए साल पर शहरियों को बड़े धचके से बचा लिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कोई रद्दोबदल न करने का फैसला। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान के इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा है कि इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा है जिसका काम शफाफ इंतखाबात करवाना है। कराची में सीएनजी की कीमतें बढ़ने पर ट्रांसपोर्टर्स ने 12 जनवरी को हड़ताल का ऐलान कर दिया। पनामा का मामला जनवरी में आर या पार हो जाएगा। पूरा साल पनामा पर नहीं लगाएंगे। इमरान खान की कराची में मीडिया से गुफ्तगू। Happy New Year, everybody. At a time when we turn the page on one year and look ahead to the future. अमरीकी सदर बराक ओबामा ने आखिरी बार बतौर सदर अमरीकी अवाम को नए साल की मुबारकबाद दे दी। कहते हैं कि वो अवाम के भरपूर ताउन पर हमेशा उनके मशकूर रहेंगे। कौमी विमेन क्रिकेट टीम के कोच बासित अली ने अपना इस्तीफा वापस ले लिया। चेयरमैन पीसीबी शहरियार खान से मुलाकात के बाद गुफ्तगू करते हुए बासित अली ने कहा कि महमूद हामिद को थप्पड़ मारने पर वजाहत दे दी। बड़ों ने जो फैसला किया उसका एहतराम करता हूँ।